SNORE स्नोर। स्नोर का हिंदी अर्थ होता है खराटा, खराटे, खराटे लेना, सोते सोते चूकना। स्नोर की परिभाषा, स्नोर इज लाउड नॉइज साउंड इन ए पर्सन ब्रीथिंग व्हाइल दे आर स्लीप। खराटे एक व्यक्ति की सोते समय सांस लेने में होने वाली तेज ध्वनि है। दोस्तों इस शब्द को सेंटेंस से हम और अच्छी तरह समझ लेते हैं। नंबर 1, हिज स्नॉट डिस्टर्ब्ड आवर स्लीप। उसके खराटों से हमारी नींद खराब हो गई। नंबर 2, हिज लॉर्ड स्नॉर केप्ट मी अवेक। उसके तेज खराटों ने मुझे जगाए रखा। दोस्तों ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।